नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपना यूट्यूब चैनल डीपेस्ट टेक। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले दोस्तों कि अगर आपके भी फोन के स्पीकर में धूल माटी या गर्दा या पानी वगैरह चला गया है तो आप लोग कैसे अपने जो फोन का स्पीकर है वो उसमें से आप लोग धूल माटी गर्दा वो आप लोग बहुत ही इजीली तरीके से निकाल सकते हैं। आप लोग क्या करते हैं कि अगर आप लोग के फोन में जो ये स्पीकर है इस स्पीकर में अगर आप लोग को धूल माटी या पानी चला जाता है जिसके कारण कि आप लोग का स्पीकर का जो आवाज होता है काफी ज्यादा कम जाता है, तो आप लोग क्या करते हैं कि एक पिन की मदद से आप लोग इसे कुछ इस प्रकार से आप लोग निकालने लगते हैं। तो आप लोग को ऐसा बिल्कुल आप लोग को नहीं करना है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग को एक ऐसे आसान तरीका बताएंगे जिस तरीका से आप लोग अपने जो भी स्पीकर में जितना भी गर्दा रहेगा वो बहुत ही इजीली तरीका से आप लोग बहुत ही आसानी तरीका से बिना स्पीकर में कोई खरोच किए आप लोग बहुत ही इजीली तरीका से आप लोग जो भी गर्दा माटी है उसे आप लोग बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं, वो भी 1 से 2 मिनट के अंदर। दोस्तों बस आप लोग को कुछ नहीं करना है, बस आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखना है। जो भी स्टेप हम बताएंगे बस आप लोग को उस स्टेप को अपने फोन में कर लेना है। दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सभी के लिए हम लाते रहते हैं। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर से कर दीजिएगा। सबसे पहले क्या करना है चलिए आप लोग को बताते हैं। दोस्तों सबसे पहला काम आप लोग क्या करना है, आप लोग ना अपना प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। एक एप्लीकेशन को आप लोग को डाउनलोड करना है जिस एप्लीकेशन की मदद से आप लोग जो भी अपने स्पीकर में गर्दा बैठा रहेगा उसे आप लोग बहुत ही आसान तरीके से निकाल सकते हैं बाहर। तो आप लोग इस तरह से आप लोग ओपन करने को यहाँ से आप लोग सर्च वाले पे क्लिक करना है। सर्च वाले पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे फिर आप लोगों को सर्च पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोगों को लिखना है स्पीकर क्लीनर वाटर इजेक्ट। इस तरह से आप लोगों को सर्च करने के बाद यहीं पे ये जो ऑप्शन आएगा ये वाला आप लोग को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ इस एप्लीकेशन को आप लोग को डाउनलोड करने के बाद यहाँ से हम पहले से ही डाउनलोड करके रखे हुए हैं, तो आप लोग को इस तरह से डाउनलोड करने के बाद यहाँ से आप लोग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आप लोग को थोड़ा सा यहाँ से वेट करना पड़ेगा। यहाँ से हम थोड़ा सा आप लोग को इस वीडियो में ये जो एप्लीकेशन है इसमें थोड़ा सा ज्यादा ऐड चलता है तो आप लोग को उसे इग्नोर करना है। दोस्तों यहाँ से थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है। तो दोस्तों इतना करने के बाद आप लोग को यहाँ से कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ से बहुत सारा जो कंट्री का है वो यहाँ से सिलेक्ट करने के लिए आप लोग को बोलेगा, तो यहाँ से आप लोग को ये इंग्लिश करके आप लोग को यहाँ से डन कर देना है। उसके बाद इतना करने के बाद आप लोगों को फिर यहाँ से कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आप लोग यहाँ से ना इस तरह से आप लोग को नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद आप लोग यहाँ से देख सकते हैं स्टार्ट फ्री ट्रायल पे आप लोग को देखने को मिलेगा। तो आप लोग को इससे कुछ नहीं करना है, बस यहाँ से आप लोग को इससे कट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कट कर देना है। कट करने के बाद आप लोग को थोड़ा सा यहाँ फिर इस तरह से ऐड लेगा तो यहाँ से आप लोग क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आप लोग को यहाँ से बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं ऑटो मैनुअल वाटर डिटेक्शन स्पीकर टेस्ट, आप लोग बहुत सारा यहाँ से ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आप लोग को क्या करना है सो आप लोग को ध्यान से देखिएगा। आप लोग को बहुत ही आसान तरीके से आप लोग जो भी अपना ये यहाँ से स्पीकर में गर्दा रहेगा वो बहुत ही आसान तरीके से आप लोग निकाल सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग के फोन में वाटर यानी पानी घुसा हुआ है, स्पीकर में अगर पानी घुसा हुआ है तो उसे निकालने के लिए आप लोग को यहाँ से वाटर इजेक्शन डिटेक्शन पे आप लोग क्लिक कर देना है। जैसे कि मान लीजिए मेरे फोन में पानी अगर स्पीकर में पानी घुसा है तो उस वाटर इजेक्शन डिटेक्शन पे आप लोग क्लिक करके यहाँ पे आप लोग को इसे कट कर देना है। कट करने के बाद आप लोग देख सकते हैं स्टार्ट टेस्टिंग। अगर आप लोग इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ये चेक करेगा कि आपके फोन में वो पानी मतलब स्पीकर में पानी है कि नहीं। तो यहाँ से हम चेक करते हैं और यहाँ से थोड़ा सा मतलब इसका साउंड ही ऐसा होता है कि जिससे कि आप लोग अगर फोन में रहेगा तो वो पता चल जाएगा, पानी अगर रहेगा तो वो पता करके यहाँ पे बता देता है। दोस्तों तो हालांकि अभी मेरे यहाँ स्पीकर में पानी नहीं है तो हमें यहाँ से ये चेक करके बता दिया है। तो यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। फिर आप लोग को यहाँ से थोड़ा सा ऐड को वॉच कर लेना है। फिर आप लोग को यहाँ से ऐड को इस तरह से कट करने के बाद करने के बाद आप लोग क्या करें, अगर आप लोग के फोन में ज्यादा गर्दा है जिसके कारण कि आप लोग को जो स्पीकर की आवाज है वो काफी ज्यादा कम गया है तो आप लोग क्या करना है यहाँ पे मैनुअल पे क्लिक कर देना है। मैनुअल पे क्लिक करने के बाद फिर से आप लोग इस तरह से कट कर देना है। उसके बाद यहाँ से ना आप लोग को अपने हिसाब से साउंड को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से फ्रीक्वेंसी आप लोग इस तरह से एडजस्ट कर देना है। उसके बाद आप लोग फिर से यहाँ पे ड्यूरेशन को आप लोग 60 सेकंड या 60 सेकंड कर सकते हैं। वॉल्यूम को आप लोग पूरा हाई कर दीजिएगा। फिर आप लोग यहाँ से कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग को मीडियम पे आप लोग क्लिक कर देना है। मीडियम पे क्लिक करने के बाद आप लोग को ना यहाँ से आप लोग को यहाँ से देख सकते हैं स्टार्ट क्लीनिंग, इस पे आप लोग क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से बहुत ही हार्डली आवाज आएगा जिसके कारण कि जो होता है ना देख सकते हैं कैसा आवाज आ रहा है जिसके कारण कि यहाँ पे जो भी रहेगा इसमें गर्दा वो बाहर निकल जाएगा। दोस्तों तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे साउंड किस तरह से यहाँ पे शो हो रहा है। आप लोग देख सकते हैं
किस तरह से साउंड जा रहा है, इस तरह से आप लोग बहुत ही आसान तरीका से अपने स्पीकर का गर्दा निकाल सकते हैं। अभी देख सकते हो ये जैसे ही यहाँ पे आएगा इसके आवाज से यहाँ पे जो भी स्पीकर में गर्दा रहेगा वो यहाँ से बाहर निकल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग भी इस तरह से अपने फोन का जो भी स्पीकर में गर्दा माटी वगैरह रहेगा बहुत ही इजीली तरीका से आप लोग इस एप्लीकेशन की मदद से निकाल सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आप लोग को ये वीडियो देखने के बाद अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा दोस्तों कि आप लोग कैसे अपने जो भी स्पीकर में गर्दा माटी या पानी वगैरह चला गया है उसे आप लोग कैसे निकाल सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों। तो आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा, और हाँ आप लोग को कौन सा आप लोग नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट में जरूर बताइएगा। तो आप सभी से फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो बाय दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।